आज मैं आया था अपनी कॉलोनी में देखने के लिए कि क्या नाम है, कितने अंडे दिए हैं, कितने बीमार हैं। तो वो इसलिए मैं दवा भी लाया, अभी मैं आपको दवा भी दिखाऊंगा। ये देख सकते हैं, मेरी आज चिड़िया ये वाली बीमार थी, ये फूली हुई थी, तो इस वजह से मुझे दवा लाना पड़ा। अभी इसको मैं डालूंगा दवा। आज इसके नए साथी मिल गए हैं 4, तो इंशाल्लाह दवा डालने के बाद तो फिर इसका रिज़ल्ट भी अच्छा मिल जाएगा और इसको थोड़ा सा अच्छा भी लगेगा, क्योंकि अकेले था ये, तो इस वजह से थोड़ा दिक्कत हो रहा था। तो आज दवा डालूंगा तो हो सके कल मुझे रिज़ल्ट अच्छा मिले।